इस लड़की को किसी ने प्लेन के दरवाजे के पीछे खींच लिया। थोड़ी देर बाद दूसरी लड़की भी एक आदमी को दरवाजे तक अपने पीछे आने को बोलती है और वो भी बिना कुछ सोचे समझे उसके पीछे चला जाता है। ऐसे ही एक एक करके सभी उस दरवाजे के पीछे जाते जा रहे थे, लेकिन कोई भी वहाँ से वापस लौटकर नहीं आ रहा था। ये देखकर प्लेन में बैठे लोगों को भी दरवाजे के पीछे कुछ गड़बड़ लगने लगी। तभी फ्लाइट अटेंडेंट खुद उस दरवाजे के पीछे का राज पता करने चली जाती है। लेकिन आगे जो हुआ वो सच में हैरान कर देने वाला था। पर उससे पहले अगर मेरा पपी क्यूट लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब कर दो। और इस बेचारी बिल्ली को देखो, ये ठंड में भूखी है और कोई इसकी मदद नहीं करता क्योंकि सब इग्नोर कर देते हैं। अगर आप अच्छे इंसान हो तो कमेंट्स में इसके लिए दिल जरूर छोड़ना। यकीन मानो लाखों परियां आपके परिवार के लिए दुआ करेंगी। और वीडियो शेयर भी कर दो ताकि ये बिल्ली बच सके। बाद में जाके पता चला प्लेन में बहुत बड़ी खराबी आ गई थी जिसको ठीक करने के लिए सभी वहाँ जमा हुए थे।